अस्सलामुअलैकुम। आज मैं घर का सामान लेने के लिए एक शॉप पे गया। उधर मेरी नज़र पड़ी एक चिड़िया के बच्चे पर जो अपने नेस्ट से नीचे को लटका हुआ था। उसकी शायद आंखें खुल गई थी, इसलिए वो नेस्ट से बाहर आ रहा था, लेकिन उसकी किस्मत समझ लें या बदकिस्मत समझ, उसका पाँव जो है वो अंदर धागों में अटक गया और वो काफ़ी देर से उनमें अटका रहा। मैंने उसको नीचे उतार के उसका पाँव उसमें से निकाला और उसके पाँव की हालत जो थी बहुत ख़राब थी। वो उसको अब हिला नहीं था पा रहा, उसके काफ़ी देर तक स्ट्रेच रहने की वजह से उसकी टांग उधर स्टक हो गई थी। तो मैंने बजाय उसको नेस्ट में वापस डालने के लिए मैं घर ले आया अनटिल उसकी टांग ठीक हो जाए और उसको हम वापस उसके नेस्ट में छोड़ दें। बाकी नेक्स्ट अपडेट आपको साथ साथ देते रहेंगे। अल्लाह हाफिज़।